हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर फ्रेश न्यू वीडियो। वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्स एक्सप्लोरर यूट्यूब चैनल। तो आज इस वीडियो में भाई हम कुछ अलग ही करेंगे, कुछ साइंटिफिक रिसर्च करेंगे हम। तो सबसे पहले ये एक्सपेरिमेंट मैंने पहले नहीं किया हुआ है, ये सबसे पहली बार मैं कर रहा हूँ। तो आज हम क्या करने हैं कि ये जो माइक है, ये आप देख रहे हैं बोया का माइक है। बहुत ही सेंसिटिव माइक नहीं है, एक नॉर्मल यूज़ ह्यूमन वॉइस और थोड़ा सा एम्बियंट वॉइस जो है वो रिकॉर्ड करने के लिए ये माइक बनाया गया है। तो आज हम क्या करेंगे कि क्या ये माइक से हम अपनी हार्ट बीट रिकॉर्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते, या हार्ट बीट सुन सकते हैं या नहीं सुन सकते, और अगर हम सुन सकते हैं तो वो कैलकुलेट भी हो सकती है। पेट की आवाज़ क्या हम रिकॉर्ड कर सकते हैं या नहीं, जो गुड़गुड़ होती है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते ये माइक से। तो आज हम ये एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। ये सबसे पहली बार मैं कर रहा हूँ और ये पहला एक्सपेरिमेंट तो नहीं है, बहुत सारे मैंने लाइफ में एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं। तो आज हम ये एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं एक्सपेरिमेंट और देखते हैं मेरे कंप्यूटर में क्या मैं हार्ट बीट अपनी रिकॉर्ड कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। ओके चले, क्या करूँगा कि ये जो माइक है वो मेरे चेस्ट में मैं लगाऊंगा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑडासिटी सॉफ्टवेयर खोला हुआ है, यहाँ से मैं अपना साउंड जो है वो रिकॉर्ड करूँगा। तो ओके, यहाँ से ऑडासिटी में मैं रिकॉर्डिंग चालू कर देता हूँ, और मैं ये जो माइक है वो मैं मेरे हार्ट में मैं लगाने वाला हूँ, मतलब कि चेस्ट में मैं लगाने वाला हूँ। और थोड़ा सा साइलेंट रहना पड़ेगा इसके लिए। तो ये मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी सी यहाँ पे स्पाइक्स जो है वो आई थी, और हम ये साउंड को बूस्ट करके सुनते हैं कि भाई रियल में ये साउंड रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये हार्ट की साउंड प्राइमरी, आपको सबको पता है कि प्राइमरी जो साउंड है वो लब होती है और डब होती है, मतलब कि एक कॉन्ट्रैक्शन होता है। एक हार्ट का साउंड जो है, मेन जो साउंड होता है वो एक वेंट्रिकल, लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल जो कॉन्ट्रैक्शन होता है उसको लब बोलते हैं, और उसकी ऊपर का जो साउंड होता है वो डब बोलते हैं। थोड़ा सा मुझे पता है उसके बारे में, तो गलत बोल रहा हूँ तो भाई सुधार देना उसको। तो चलिए भाई वो साउंड को हम एम्प्लीफिकेशन करते हैं और सुनते हैं हार्ट का साउंड। तो देखते हैं कंप्यूटर में। ओके, तो ये थोड़ा सा सेंसिटिव साउंड रहेगा, तो आसपास की, भगवान करे कोई आसपास की नॉइज़ ना आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे फ्रंट में तो मैंने कुछ बोला हुआ है, और मैं ये तो पहला वाला साउंड है, और यहाँ पे जो आप गैप देख रहे हैं वो है हार्ट का साउंड, मतलब कि चेस्ट का साउंड। ओके, तो यहाँ पे हम जूम कर लेते हैं। ये आप सुन सकते हैं बैकग्राउंड में थोड़ी सी बेस आ रही है, तो हम इसको क्या करेंगे, फिल्टर मारेंगे इसको और इसको बूस्ट मारेंगे। देखते हैं भाई हार्ट की साउंड आती है या नहीं। थोड़ा सा बड़ा करेंगे हम। तो यहाँ पे ऊपर आप स्पाइक्स देख रहे हैं यहाँ पे, और उसको भी हम थोड़ा सा बड़ा करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी हार्ट बीट जो है वो यहाँ पे एक स्पाइक्स के स्वरूप में आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हम फ्रीक्वेंसी रेंज जो रखते हैं वो कम वाली रखते हैं, और थोड़ा सा बूस्ट मारते हैं फिर से।
यहाँ पे मतलब बेस वाली हार्ट साउंड आ रही है भाई साहब। मेरा टेबल पूरा का पूरा सेव हो रहा है और ये नॉर्मल साउंड आई थी। और हम ये तो बाद का साउंड हो गया। फिर से सुनते हैं हार्ट का साउंड। ये डायनासोर की मूवी में जो डायनासोर मर जाता है उसके बाद जो हार्ट की साउंड आती है ना, वैसी है। तो बेस वाला साउंड हम फिल्टर मार दें तो ये तो भाई कमाल हो गया भाई। तो ये फ्रीक्वेंसी रेंज में नहीं है, पर हार्ट का साउंड जो है वो एकदम डाउन फ्रीक्वेंसी में होता है, लो फ्रीक्वेंसी है। ये देख रहे हैं पहला साउंड ये लब है, टुट टुट ऐसा होता है भाई साहब। तो ये तो भाई बहुत ही कमाल का ये एकदम अलग वाला एक एक्सपेरिमेंट है। तो आप भी आप अपने तरीके से आप कर सकते हैं। बस आपके साथ आपके पास जो है एक अलग सा कोई एम्पलीफिकेशन करे ऑडियो का, ऐसा कोई सॉफ्टवेयर होना चाहिए और ऐसे स्पेक्ट्रोमीटर होना चाहिए, तो आप आसानी से ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं, कोई अलग एक्सपेरिमेंट मैं लेके आने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।